खांसी वालों के लिए हल्दी वरदान साबित हो सकता है। हल्दी आमतौर पर हर घर में पाई जाती है और एंटीवायरल, जीवाणुरोधी और एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होती है। इस जादुई मसाले का सेवन करने से सांस की बीमारियों को दूर करने में मदद मिल सकती है। खांसी से राहत पाने के लिए आप गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी को मिक्स करके पी सकते हैं। इससे काफी लाभ मिलेगा।